महत्व डायरेक्टर, एक्टर और स्क्रीन राइटर का होता है, उतना ही महत्व इन फोले आर्टिस्ट का भी होता है, जिनका काम फिल्मों में तरह तरह के साउंड इफेक्ट्स को बनाना होता है, जिस पर आप गौर भी नहीं करते। जैसे अगर कोई फिल्म में बारिश का सीन है तो उसके साउंड इफेक्ट को बनाने के लिए ये लोग शक्कर को हाथ में लेकर छाते के ऊपर कुछ इस तरह से गिराते हैं। और जब बर्फ पर चलने का सीन होता है तो उसे इन फोले आर्टिस्ट के द्वारा कुछ इस तरह से बनाया जाता है।